जियो। कबीर धरती अर आकाश में दोए तू बरी अबद, खट दर्शन संसे परे अर चौरासी सिद्ध। कबीर मेरा मुझ में किछ नहीं, जो किछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंपते। क्या लागे मेरा कबीर तू तू करता तू हुआ, मुझ में रहा न हूँ जब आपा पर का मिट गया। जत देखो तत तू, जब आपा पर का मिट गया, जत देखो तत तू। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। रहमतां दे सागर, ज्ञान दे भंडार, पूरी मनुखता दे सांझे सच्चे सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह जी दे पावन चरणां दे अंदर शुभाईमान विराजमान हो रहे होए बैठे गुरु प्यार वाले सतसंगी जन। सुरत नूं आपां जोड़िए बाबा कबीर साहब जी दे पावन सलोकां दे नाल। ई गुरमुखो तीन श्लोक ने, श्लोक नंबर 202, 203 ते 204 पाठ उच्चारण होया। आप संगतां ने सरवण भी कीता, स्क्रीन दे उपर भी आप दर्शन कर रहे हो। तिन्ना जिहड़ा तिन्ने श्लोक ने ना, उन्हां दा विशा वस्तु इक्को ही है, एक दूजे दे नाल इह श्लोक जुड़े हुए है। कबीर धरती अर आकाश में दोए तू बरी अबद्ध, तुसी गुरमुख रोजाना ना हाजरी भरन वाले हो, बाणी पढ़न वाले हो सारे। एक बेनती मैं तुहानू भी वार वार करदा हुंना, जितनी बाणी सहज दे विच पढ़ांगे ना उन्ना आनंद आएगा। और फिर कई बार इदां हुंदा भी अर्थ भी अपने आप पकड़ विच आ जांदे ने अद्धे। कबीर धरती अर आकाश में दोए तू बरी अबद्ध, दोए तू बरी अबद्ध नहीं है, है। दोए संबोधन है, दोए हे दोए तू बरी अबद्ध, तू बड़ी, तू बली है। बरी का की अर्थ है? बली, ताकतवर। हे दोए तू बली है, अबद्ध, अबद्ध हुंदा, अबद्ध जिहड़ा शब्द है ना, ये वध तो बने है। वध का अर्थ हुंदा वध करना, वध का की अर्थ हुंदा नाश करना, कहने वध कर दिता, उत्थों ये शब्द बने है। वध का अर्थ है नाश करना,
ਤੇ ਅਬਦ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਆੜਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਬਣ ਗਿਆ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ। ਆ ਬਦ ਜਿਹਦਾ ਬਦ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ। ਤੋ ਹਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨਾਸ਼ਵੰਤ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਬਣੇਗਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੋਵੇ। ਅਬਦ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਗੱਲ ਅਸੰਭਵ ਜੀ ਆ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਔਖਾ ਹੈ ਉੱਥੇ। ਉਸੇ ਭਾਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੁਏ ਹੇ ਦੁਵੈਤ, ਦੁਏ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਦੁਵੈਤ, ਤੂੰ ਬਰੀ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਬਲੀ ਹੈ, ਅਬਦ ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਵੀ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ। ਧਰਤੀ ਔਰ ਆਕਾਸ਼ ਮੈਂ, ਧਰਤੀ ਅਤੇ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜੋ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਵੈਤ ਭਾਵ ਹੈ। ਜੋ ਗੁਰਮੁਖੋ ਦੁਵੈਤ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹ ਸਮਝੋ, ਪਕੜ 'ਚ ਆਈ ਗੱਲ। ਦੁਵੈਤ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਦੋ ਭਾਵ। ਦੋ ਭਾਵ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ? ਇਹਦੇ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਨਾ ਤਿੰਨ ਨਿਸ਼ਾਨ, ਤਿੰਨ ਲੱਛਣ ਨੇ ਦੁਵੈਤ ਦੇ, ਤਿੰਨ ਲੱਛਣ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਲੱਛਣ ਕੀ ਹੈ? ਆਪਣੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੰਨਣਾ। ਦੋ ਹੋਏ ਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਵੈਤ ਭਾਵ। ਦੂਜੇ ਦਾ ਅਰਥ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਮੇਰਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਖ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਆਨੰਦ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੁਵੈਤ ਹੈ। ਤੀਜਾ, ਸੰਸਾਰ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ ਅਤੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕੁਛ ਵੱਖਰਾ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਅਤੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੂੰ, ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਵੱਖਰਾ ਮੰਨਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੁਵੈਤ ਹੈ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਲੱਛਣ ਨੇ ਦੁਵੈਤ ਦੇ, ਦੋਏ ਦੇ। ਪਹਿਲਾ, ਆਪਣੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਪਰਾਏ ਨੂੰ ਵੱਖ ਮੰਨਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੁਵੈਤ ਹੈ। ਦੂਜਾ, ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੱਖ ਮੰਨਣਾ। ਅਤੇ ਤੀਸਰਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਆਨੰਦ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਮੁੱਖ ਲੱਛਣ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਦੁਵੈਤ, ਵੀ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਸ਼ਕਤੀ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੋ ਧਰਤੀ ਅਰਕ ਆਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਦੋਏ ਹੇ ਦੁਵੈਤ, ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਬਲੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਨਾ ਤੇਰਾ ਨਾਸ਼ ਹੋਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ। ਖੱਟ ਦਰਸ਼ਨ ਸੰਸੇ ਪਰੇ, ਖੱਟ ਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਅਰਥ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਨੇ ਨਾ ਛੇ ਭੇਕ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਅਸਲ ਖੱਟ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਰਥ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਛੇ ਸ਼ਸਤਰ ਨੇ ਯੋਗੀਆਂ ਦੇ, ਛੇ ਘਰ, ਛੇ ਗੁਰ, ਛੇ ਉਪਦੇਸ਼। ਖੱਟ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਛੇ, ਜਿਹੜੇ ਯੋਗੀਆਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਆਂ ਸ਼ਸਤਰ, ਮੀਮਾਂਸਾ ਸ਼ਸਤਰ, ਸ਼ਾਂਖ ਸ਼ਸਤਰ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਛੇ ਸ਼ਸਤਰ ਨੇ ਯੋਗੀਆਂ ਦੇ। ਤੋ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਸਲੋਕ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਸੀ ਵੀ ਕਾਜੀ ਹੈ ਜੋ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀ ਬਲੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੋ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੇ ਸਲੋਕ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਕਿ ਖੱਟ ਦਰਸ਼ਨ ਸੰਸੇ ਪਰੇ, ਛੇ ਸ਼ਸਤਰ ਔਰ 84 ਸਿੱਧ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਛੇ ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੇਦਾਂ ਪੁਰਾਣਾਂ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਨੂੰ ਰਚਣ ਵਾਲੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਯੋਗੀ ਨੇ, ਹੇ ਦੁਵੈਤ, ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਿਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਸੰਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਨਾਸ਼ ਹੋਏਗਾ। ਦੁਵੈਤ ਇੰਨਾ ਤੂੰ ਬਲੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਭਾਵਨਾ ਨਾ ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਵਾਲੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਰੀਦਕੋਟ ਟੀਕਾ ਨਾ,
एक चलो मैं कह जावा जिहड़ा गुरमुखो फरीदकोट वाला टीका है उहदे च दोए दे अर्थ दो कीते होए आ आसा ते तृष्णा तू बड़ी ताकतवर है तेरा नाश करना औखा है उहदे च अर्थ इदां बणदे आ। चलो मैनूं गल चेता आ गई मैं कह जावाना जिहड़ा फरीदकोट वाला टीका उहदे च अर्थ दोए दे अर्थ दो कीते होए आ एक आसा ते एक तृष्णा वी हे आसा हे तृष्णा तू बड़ी बली है तेरा नाश करना बड़ा औखा है। पर दूजे टीकाकारा ने ये अर्थ द्वैत भाव ही किए तो वह भी ठीक है क्योंकि आसा तृष्णा भी खत्म करना तो औखा ही है आसा तृष्णा भी बड़ी ताकतवर चीज़ है। तो खट दर्शन संसे परे अर्थ की बनया भी जेड़े हे हे द्वैत जेड़ा पिछले श्लोकों गल चलती पई सी भी बलिया दे नाल तीर्थ यात्रावां दे नाल कर्मकांडां दे नाल जां धर्म दे नाम दे उत्ते कीते जिहड़े ने ओह पाप जुल्म दे नाल जे कोई कहे भी आत्मक आनंद मिल जाएगा सुख मिल जाएगा तो ये गल बड़ी मुश्किल है ये असंभव है। जड़ तक द्वैत नहीं खत्म हुंदा जड़ तक दूजा भाव मनुखी मन विच्चों खत्म नहीं हुंदा उदों तक कुछ नहीं हो सकता। तो जितने ब्राह्मणा नूं काजियां नूं ज्ञानियां नूं ध्यानियां दी गल ते छड्डो कबीर साहब कहिंदे वो तो है ही बड़ी छोटी जी गल है जिहड़े 84 सिद्ध ने जिहड़े 6 शस्त्र ने हे द्वैत वो भी तू फिकरां च पा दित्ते है तू तो उन्हां तो भी बली लग रहे हैं तू तो उन्हां तो भी ताकतवर लग रहे हैं इस करके काजी मुल्ला पंडित ज्ञानी तो बड़ी छोटी गल है तू तो खट दर्शना नूं भी और जिहड़े 84 सिद्ध पहुँचे हुए योगी लोग ने उन्हां नूं भी संसे विच पा दिता है हे द्वैत तू इन्ना ताकतवर है। फिर पूछिया ये द्वैत खत्म किवें होवेगा जिहड़ा इन्ना बली है जिहड़ा नाश करना बड़ा मुश्किल है मनुखी मन दे विच्चों ये नाश होना होएगा किवें। फिर अगला श्लोक तरीका दसदे पए ने कबीर साहब कबीर मेरा मुझ में किछ नहीं इदां होएगा नाश इदां मेरा अपना जिहड़े इहदे सौखे जे अर्थ करदे हैं भी मेरा कुछ नहीं है जो परमात्मा तेरा है ये सौखे अर्थ आप इंज कर लें पर इन्ने सौखे नहीं है नुकता समझो मेरा मुझ में मेरे विच मेरा कुछ नहीं है मुझ में दा की अर्थ है मुझ में मेरे विच मेरा मुझ में मेरे विच मेरा कुछ नहीं है जो कुछ मैं अपने अंदर भी समझ रहा है ना भी मेरे च सुहप्पण है सियाणप है ज्ञान है सोझी है अकल है चलाक बहुत हाँ मैं इनू भी कह भी ये भी कुछ नहीं है मेरा कला एदा अर्थ ये नहीं बनता भी घर मेरा नहीं है दौलत मेरी नहीं है जमीन जायदाद मेरी नहीं ये तो रब दे ये तो रब हे वाहिगुरु ये तो तेरी है कले इदा अर्थ नहीं बनने दे मेरा मुझ में मेरे विच भी जो मेरा है वो भी मेरा नहीं है जिन्हों मैं सियाणप समझी बैठा है ज्ञान समझी बैठा है अकल समझी बैठा है मैं अपने आप को चलाक समझी बैठा है ताकतवर समझी बैठा इन्हां दे विच्चों भी कुछ मेरा नहीं है ये सब कुछ भी परमात्मा ये सियाणपां ने ये ज्ञान दियां गल्लां ने ये सब तेरियां ही बख्शियां हुई हैं। कबीर मेरा मुझ में किछ नहीं जो किछ है जो कुछ भी मेरे कोले है भावें बाहरी तौर पर है भावें अंतरी भाव दे विच है जो किछ है सो तेरा वो सब कुछ परमात्मा तेरे ही दिता होया है। एक क्यों कह रहे हैं कबीर साहब भी जिहड़ा द्वैत भाव है ना तेरे मन दे विच वो खत्म ता होना है जे आ अवस्था आ अंदर दी अवस्था तेरी ये बनेगी भी कुछ भी मेरा नहीं है तेरा तुझको तेरा दिता होया
तैनू सौंपदे हां, तेरा तुझ कौ सौंपते, जो परमात्मा तू मैनू दिता है तेरा है, जो जो है ही तेरा वो तैनू दिंदे हां मेरा की लगता है। हे परमात्मा जो है ही तेरा, जो है ही तेरा, तुझ को सौंपते वो तैनू दिंदिया होया क्या लग है मेरा, मेरा की जाता है। गुरमुखो सौख सौखा जहा लै लो, असी किसी चीज़ दें औखे होंने, क्यों औखे होंने, भी मैं अपना क्यों दे रहा, ता ही औखे होंने ना, भी चीज़ मेरी है मैं किसी क्यों दे रहा। कबीर साहब कहते जो है ही नहीं मेरा, जे अंतरी भाव आ जाए भी एदा ही है अपनी लैके जा रहा है, सौखा तो लै लो भी यदी सी ये लैके जा रहा, फिर कोई दुख नहीं। मान लो गुआढ़ी अपने घर कोई चीज़ राखी जान की कहे भाई आ मेरा सी मैं लैके जा रहा, अपन कोई तकलीफ नहीं होनी। जदों अपनी चाकिया जाएगा फिर अपन साड़ी छड़ रख इतने, फिर दुख होएगा ना, अपनी है तो ले जा रहा है। जदों असी ये समझते हाँ भी गुरु गोबिंद सिंह पातशाह जदों पुत्र शहीद हो गए तो जयकारा बुलाया पातशाह ने, जब नेत्रा विच्चों अख विच्चों पानी नहीं आया, वो अवस्था कैसी सी, वो यही सी वी पर देखो ना किन्ने आ गया, नकम्मे तो नकम्मा पुत मर जाए, नकम्मे तो नकम्मा घर दा जी खत्म हो जाए, असी तां वी तां हां मार के रोने हैं। हुंदा ये तां कई बार इदां नहीं हुंदा भी बच्चा जम्मिया उन्हूं जमांदरू कोई तकलीफ सी, वो आप बह भी नहीं सकता, आप उठ भी नहीं सकता, आप चल फिर भी नहीं सकता, 25-30 साल माँ ने इदा ही वड्डा कर लिया, हुंदे ने कई थावां उत्ते इदां। जदों कदे वो बच्चा जिहदा मलमूत्र भी माँ नूं संभालना पैंदा सी, वो बच्चा भी चढ़ाई कर देना माँ तां वी तां मार के रोंदी है, जदों कि दित्ता उहने सारी उम्र दुख ही आणू, पर फिर भी कहती है नहीं मेरे सामने बैठा तो सी ना। तो जेडे गुरमुखो ओ पुत्र जेडे पिता के एक अख के इशारे उत्ते अपने आप को कुरबान करने तैयार हो जाते हैं, कहना नहीं पैंदा, ऐसे आज्ञाकारी पुत्र उन्हां ओ चले जाण ते अख विच्चों पानी ना आवे। गुरु पत्थर दिल सी किते गुरु पत्थर दिल थोड़ा सी, गुरु तो इन्ना कोमल है भी दुख दे ही नहीं सकता, पर उत्थे अवस्था केड़ी है भी परमात्मा तू बख्शे सी तू ही लैके जा रहा है, मैं भी तेरा हाँ, ये जो सुख सुविधावान ये जो तू मैनू बख्शिया ने यह भी तेरिया ने, ते जेड़े परमात्मा ये पुत्र ने यह भी तेरे ने, तेरे ने तेरे कोले जा रहे ने। देखो ना जो जो राम कली साध पढ़ते हैं आप, गुरु अमरदास साहब पातशाह कहें ना, मत मैं सतगुर भाण है अपने बह परिवार सदाया, मत मैं पिछे कोई रोब सी सो मैं मूल ना पाया, भी भाई मेरे जाण तो बाद किसी ने रोना नहीं, रोना नहीं, ये थोड़ा भी पातशाह ने इतना सख्त बनाता पत्थर दिल हो जो रोना नहीं। असल गुरु पातशाह समझा रहे ने भी भाई असल दे विच ये साडा जिहड़ा संजोग सी ना, इत्ते संजोग मिल विछड़िया, ये तो संजोगी है, पूर्व जन्म के मिले संजोगी अंत है को ना सहाई है, तो इस करके पातशाह कहिंदे ने ना गुर जाए हर प्रभ पास जियो, असी ते भाई परमेश्वर दे कोलों आए सी उसे कोले जा रहे हैं वापस, दुख कहदा है वाहेगुरु दे कोलों आए सी वाहेगुरु दे कोले ही जा रहे हैं, गुर जाए गुरु जा रहा है हर प्रभ पास जियो, हरि परमेश्वर दे कोलों आए सी हरि परमेश्वर दे कोले जा रहे हैं, दुख ते भाई है ही नहीं जिथों आए सी उत्थे ही जा रहे हैं। इस तरह गुरु गोबिंद सिंह कह रहे ने भाई परमात्मा तू ही बख्शे सी, दो पुत बख्शे परमात्मा ने जुड़ा जुड़ा करके वारिया, मैं तू ही लैके जा रहा, मेरा तो है ही कुछ नहीं, मैं तो आप तेरा हाँ। तो ये कबीर साहब कहते एको ही तरीका है, जे अंदर की जिहड़ी तेरी द्वैत भाव है ना, जिहड़ी जिहड़ी रब तो वक्खरा होकर चलण की जिहड़ी गल है। एक दिन गुरमुखुआ बाहर गुरमुखाना गल चलती पई सी, जिहड़ी गुरु पातशाह ने
सिख धर्म नू संगती धर्म बनाया। ये संगती धर्म है। संगती धर्म क्यों बनाया सी? संगत विच बंदे दा अपना आप मिट जांदा है। संगत विच बंदे दा अपना आप मिट जांदा है। मान लो इदा इदा 100 बंदा बैठा होया, एक रक्षे वाला बैठा होया, एक फैक्ट्री वाला बैठा होया, एक मान लो बाहर भीख मंगदा है वह भी इत्थे आके बह गया, एक कोई मंत्री संतरी भी आके बह गया, जदों सारे इकट्ठे बह गए, जदों असी बार बार हाँ उदों वक्खो वक्खरे लगेंगे ना, वक्खो वक्खरे बैठे हैं। जदों असी इत्थे बह गए आके उदों आपां ये नहीं कहिंदे वी ये रक्षे वाला है, ये दुकान वाला है, ये कारोबारी है, ये तो मंत्री है, ये तो राजा, उदों कहांगे गुरु की संगत बैठी है। तो मिट गया ना आपां भाव। जदों असी बाहर वक्खो वक्खरे होवांगे, साडा रुतबा है वक्खो वक्खरा, कोई साडी पहचान है कोई वक्खो वक्खरी, पर इत्थे जदों असी इत्थे आ गए इत्थे साडी निजी पछाण मिट गई। की कहांगे? गुरु की संगत बैठी है, गुरु के प्यारे बैठे है। असी वड्डे तां हो गए क्योंकि समुंदर विच रल गए आके, पर साडा अपना आप मिट गया, निज भाव साडा मिट गया। और निज भाव नूं मिटाउणा ही गुरु का उपदेश है। गुरु पातशाह कहिंदे गल ही उदों बनेगी जदों अपने आप नूं मिटाएगा। है तू परमेश्वर का रूप ही, बर्फ है पानी, समुंदर वर्गी है, पानी वर्गी है, पर जब तक कठोर रहेगी पानी हुंदिया होया भी पानी तो वक्री लगेगी। कठोर है बर्फ, पानी हुंदिया होया भी पानी तो वक्री लगती है। ये बंदा कठोर है, इस करके रब रूप हुंदिया होया भी रब तो वक्रा लगता है। जो तू वो मिटा लवेगा, द्वैत भाव मिटा लवेगा, मैं परमात्मा तो कुछ वक्रा हाँ, मैं भी कुछ अपने आप में हाँ, पातशाह कहिंदे फिर तू रब का रूप हुंदिया होया भी रब तो दूर लगेगा, वक्रा लगेगा। इस करके ना संगती रूप कंसैप्ट सी ना, वो यही सी अपने आप को मिटाउणा, भी इत्थे तू अपना आप तेरा कुछ नहीं हुंदा। इस करके मेरा मुझ में किछ नहीं, ते कुना एक बचन आउंदा भी है गुरु नानक साहिब पातशाह जी दा तलंग राग दे, मैनूं चेता आ गया, आनड़िए मानड़ा काया करे, उहदे शब्द आउंदा है इक, जाए पुछे सुहागणी वाहै। सुहागणी का की अर्थ है? जिन्हां ने सुहागणी दा पति वालियां, सुहागणी का की अर्थ है? जिन्हां ने पति नूं प्राप्त कर लिया, जिहड़ियां पति वालियां बन गईयां ने, सुहागणां ने, जिन्हां इत्थे सुहागण दा की अर्थ बनेगा? जिन्हां ने पति परमेश्वर वाहिगुरू नूं पा लिया, उन्हां सुहागणां। जाए पुछे सुहागणी वाहै, किन्नी बाती शह पाई है, हे मेरी, हे मेरी सुहागण भैणे, तू पति प्राप्त कर लिया, मैनू दस ये पति परमेश्वर किवें मिलिया, किन्नी बाती शौ पाई है, तो जवाब की मिलना है? आप गवाई है, यही जवाब है। वो फिर सुहागण जवाब देवेगी, मैं किवें पाया? आप गवाई है ता शौ पाई है, भैने मैं अपने आप नूं गवा लिया, जदों मैं अपने आप नूं गवा लिया फिर मैं परमेश्वर पा लिया। अर्थ की बनया? जण तक अपने आप नूं नहीं गवाएगा तेनू शौ नहीं मिलना। जदों तक अपने आप नूं नहीं गवाएगा उदों तक सुहागण नहीं बनया जाना। इदां ही है संसारी समाज विच वी, इदां ते उस परमार्थ दे रस्ते दे उत्ते वी गुरमुखो यही तरीका है। इस करके कबीर साहब कहिंदे जिहड़ा द्वैत भाव आ ना, अपने आप नूं वक्खरा रखना है, ये द्वैत बड़ा ताकतवर, नाश नहीं हुंदा, पर इहनू नाश करन दा इक्को ही तरीका है कि आ गल मन लैनी, मेरा मुझ में किछ नहीं, मेरे विच मेरा कुछ भी नहीं है, शरीर भी नहीं है, ये आत्मा भी मेरी नहीं है, शरीर भी मेरा नहीं, ये ज्ञान, ये बुद्धि, ये सियाणप, ये विच मेरे विच है पर ये भी मेरी नहीं, ये घर बार जमीन जायदादां ते बाहर दी गल है, ये भी मेरा नहीं, कुछ भी मेरा नहीं, जो किछ है, जो कुछ भी है, भावें बाहरी तौर पर है भावें अंतरी तौर पर, सो तेरा, वो सब कुछ तेरा है, फिर तेरा तुझको सौंपते है। परमात्मा जी तेरा दिता होया, तैनू दिंदियां होया, क्या लग है मेरा, मेरा की लगता है,
तो गुरमुखो जिंदगी चो ना दुख ने चिंता भी हाए पता नहीं इदा इदा घाटा पै जाएगा। कई बंदे कहते ना हाए घाटा पै जाएगा, भी घाटा की पै जाएगा। जदों तक तेरे शरीर उत्ते एक कपड़ा ना एक मीटर कपड़ा भी है तेनों घाटा नहीं पैना। क्यों? जदों आया से कपड़ा भी है नहीं सी। उत्ते कहना ना भी हाए लख दो लख का घाटा, घाटा की पे नफे च ही अजे तक तो जदों आया से की सी तेरे को कुछ भी नहीं सी, फिर कादे घाटे वादे लिखी जाना। इतों ही कमाए ने इतें ही छड जाने हैं, कुछ भी नहीं घाटा। इस करके तेरा तुझको सौंपते क्या लागै मेरा, कबीर तू तू करता तू हुआ। हे कबीर, वो रब का रूप किवें बनया जांदा है? कहन लगे तू तू कहन दे नाल जड़ तक मैं कहेंगा उद तक गल नहीं बनती। एक बचन पढ़ते ना आप, जब हम होते तब तू ना ही, जदों तक मेरे मन में है भी मैं भी कुछ हाँ परमात्मा तू मेरे अंदर नहीं वसदा। क्योंकि अंदर तो हंकार बैठा भी मैं भी कुछ हाँ, तो रब ने कितने निवास करना? इको ही तो आत्मा, इको ही तो मन है। उहदे विच जां तां हंकार नूं रख लै जां निरंकार नूं रख लै। जदों तक तेरे हिरदे अंदर हंकार है भी मैं भी कुछ हाँ, उदों तक निरंकार वसना ही नहीं। एक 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 घड़े च गुरमुखो अग ते पानी किदां कट्ठे रह सकदे? इदां हो ही नहीं सकता। चानण ते हनेरा एक थां रह ही नहीं सकदे। हंकार हनेरा है, निरंकार चानण है, एक थां किवें रखांगे? हुण असीं इह वी चाहुंदे आ वी आपण वी ना छड्डां ते गुरु का सिख वी होवां। साडी समस्या ही बहुत वड्डी है, यही है ना, आकड़ भी ना छड्डा, जिद भी ना छड्डा, हंकार भी ना छवा तो सिख भी बन जा, इदा किदा होएगा? एक चीज़ तो रहनी पएगी, एक पासे तो होना पएगा। इस करके तू तू करता, तू तू करता होया तू हुआ। हे परमात्मा मैं तेरा रूप हो गया। जब देखो ना, जब लग मेरी मेरी करै तब लग काज एक नहीं सरै, जब मेरी मेरी मिट जाए तब लग काज सवार आए। सारे कार्ज ही सवर जाणगे जे तू मैं मेरा मेरा कहना बंद कर दे। इस करके कबीर तू तू करता तू हुआ, मुझ मैं मेरे विच रहा ना हूँ, मेरे विच कुछ भी मेरा नहीं रह गया, कुछ भी नहीं रह गया। जब आपा परका मिट गया, जदों अपने ते पराए दा वितकरा मिट गया। आपा परका दा की अर्थ है? अपने ते पराए दा वितकरा मिट गया। जदों भी ये मेरा ये पराया आ पुत ते मेरा आ गवांढियां दा मेरा, अगे हुंदा सी गुरमुखो समाप्ति कर गए, पुराना समा नहीं सी हुंदा कदे पिंड, जिन्ना जन्म पिंड च होया तुहानूं पता होना है गल दा। कई बार ना जो सारे पिंड के बच्चे आते तुरया जाता बच्चे कोई झिड़क दिता सी, इदा सारे बजुर्ग के बच सारे पिंड के बच्चों सारे अपना ही मानते सर एक दिन झिड़कते थे बच्चे। अजक झड़ के देखो गुआढ़ के बच्चे, तू साडे बच्चे क्यों आए कहा? पुराने होंदे सी ये भी भाई अपने पिंड की नूँह है, अपने पिंड की धी है, अपने पिंड की बच्ची है, अपने पिंड का लड़का, झड़को भाई इनू रोक के रखो। इनू बच्चे सब तो डर मनते असी तो हूँ भी पिंड रहने पिंड जाने वो चाचे तो डर हजे तक भी है, हाई चाचा ना कभी गल कह दे कुछ इदा, क्योंकि वो सारे अपना होंगे ना भी सारी मेरे है। इदा जदों असी ये कह दें भी ये मेरा नहीं, फिर गड़बड़ हो जाती है, फिर भौ भी चक जाने इदा होंगे। ये एक एक समाजिक वर्तारा भी सी, असी सारे अपने मानते हैं, सारे सारे सानू अपना मानते हैं, उच सुख होंगे जो अपने वितकरा ना भी ये मेरा ये पराया, फिर गड़बड़ हो जाती है, फिर असी मोह च फस जाने हैं, फिर एक नूं दबाउणते होल फरीदा मन मैदान कर टोए टिब्बे ला, मन नूं इंज समतल कर ला। टोए टिब्बे का की अर्थ है? कईआं नूं बड़ा उच्चा बना टोए टिब्बे की हुंदा है, ऊंच नीच, कुछ उच्चा है बहुत कुछ नीवें, उच्चे टोए टिब्बे।
ਕਹਿੰਦੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਿੱਬੇ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ ਉੱਚੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੋਏ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ, ਨੀਵੇਂ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ। ਇਹ ਲਾਹ ਦੇ ਟੋਏ ਟਿੱਬੇ, ਇਹ ਊਚ ਨੀਚ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਪਰਾਇਆ, ਇਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ, ਸਮਤਲ ਕਰ। ਜਿਹੜੀ ਧਰਤੀ ਸਮਤਲ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਟੋਏ ਟਿੱਬਿਆਂ ਵਾਲੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਫਸਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜੇ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਦੀ ਫਸਲ, ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਫਸਲ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਫਸਲ ਤੇਰੇ ਅੰਤਰ ਆਤਮੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਮਤਲ ਕਰ, ਆਪਾ ਪਰਕਾ ਮਿਟਾ। ਜਬ ਆਪਾ ਪਰਕਾ ਮਿਟ ਗਿਆ, ਜਤ ਦੇਖੋ ਜਿੱਧਰ ਵੀ ਦੇਖਦਾ ਤਤ ਤੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਹੀ ਦੇਖਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਹੀ ਦੇਖਦਾ ਮੈਨੂੰ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਕਰਕੇ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦਾ ਭਾਈ ਤੁਰਿਆ ਆਉਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਕਸੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਤੁਰਿਆ ਆਉਂਦਾ, ਰੱਬ ਰੂਪ ਤੁਰਿਆ ਆਉਂਦਾ। ਅੱਛਾ, ਪੰਡਿਤ ਦੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਪੰਡਿਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਦੇ ਆਇਆ ਖਿਆਲ ਵੀ ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਤੁਰਿਆ ਆਉਂਦਾ? ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤਾਂ ਗੜਬੜ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਕਹਿੰਦੇ, ਕਦੇ ਕਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਹੀ ਹੈ, ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਗੁਰਮੁਖ ਇੱਦਾਂ। ਇਹੀ ਅੰਤਰ ਭਾਵ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਫਰਕ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਬ ਆਪਾਂ ਪਰਕਾ ਮਿਟ ਗਿਆ, ਜਤ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਜਿੱਧਰ ਵੀ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਤਤ ਤੂੰ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਉੱਪਰਲੀ ਚਮੜੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੀ, ਉੱਪਰ ਦਾ ਗੋਤ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ, ਉੱਪਰ ਦੀ ਜਾਤ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੀ, ਉਹਦੇ ਸਸਤੇ ਮਹਿੰਗੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰਭੂ ਤੂੰ ਦਿਖਦਾ, ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ। ਮੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਜਾਂ ਤਿਸ ਬਿਣ ਕੋਈ ਨਾ, ਕਿਹਨੂੰ ਮੰਦਾ ਕਹਾਂ, ਸਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ, ਘਰ ਹੀ ਵੱਖ ਵੱਖਰੇ, ਮਾਲਕ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਤ ਦੇਖੋ ਤਤ ਤੂੰ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।